ये गाड़ी है फॉर्च्यूनर, तो इसकी ये वाइस चेक करो, वहाँ चर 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 की आवाज़ आ रही है इसके अंदर, ये चेक करो। गाड़ी बिल्कुल स्मूथ है मगर ये आवाज़ कर रही है, तो सारी उतारो पता है। आवाज़ हमारी ख़त्म हो गई है, तो इसका ये जो पीसी वाल है ना वो ख़राब है, वो आवाज़ कर रहा है, जिसकी वजह से जब वो हवा खींचता है मैनिफोल्ड तो वो चर चर की आवाज़ करना शुरू कर देता है। अब इसको खोल के साफ करते हैं, हमारा मसला हो रहा है। काज ही बंद कर दो गाड़ी। ये आ जाइए करोला, इसका सस्पेंशन हो रहा है। ये फॉर्च्यूनर कल वाली है जिसका हेडलाइट सिस्टम का था, ये गाड़ी क्लियर होगी हमारी। और ये आ जाइए फॉर्च्यूनर जिसका आवाज़ आ रही है पीसी वाल की। ये साथ ये कान शिकरे खोल रहे हैं। खड़काओ का साथ ये आवाज़ कर रहा है अंदर से, यही छन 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 की आवाज़ आती थी इसके अंदर। ये फारग हो गया वाल। वाल को सर्विस करके लगाया, अब क्या करो, वाल कोई आवाज़ नहीं है। ये हमारे मकैनिक उस्ताद हैं, तो इनके पास एक पप्पू बच्चा भी है। ये यहाँ पे आवाज़ कोई आवाज़ नहीं है ये जैसा। इसका मसला ये था, पीसी वाल के अंदर कचरा था, वो खुला ही रहता था, पर की आवाज़ आती थी।